दोस्तों, क्या आप भी सीएनसी मशीन खरीदना चाहते हो और आपका बजट कम का है, तो ये मशीन हमारी सबसे कम बजट वाली मशीन है, जो कि आपको मार्केट में कहीं नहीं मिलेगी। तो इसका मतलब इस पे क्या क्या वर्क हो सकता है, ये मल्टीपल वर्क करने वाली मशीन है। इस पे मार्बल का काम भी हो सकता है, वुड का काम भी हो सकता है, डब्ल्यूपीसी का भी काम कर सकती है। ये हर तरह का मल्टीपल वर्क कर सकती है। अगर कोई भी नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो इस मशीन को लगा सकता है। तो इस मशीन के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो हमने और इसकी पूरी वीडियो बना रखी है,